Okay, hi everyone. I hope that everybody is doing fine. And today, making this video, and I am with today Navjot Singh. Recently, he has taken IELTS speaking test yesterday on 13th of July 2022 at Bathinda. और जो इसको टॉपिक आया था बिल्कुल आउट ऑफ टॉपिक है और ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ यही है कि अगर किसी का 16th ऑफ जुलाई को एग्ज़ाम है या फिर उसके बाद आपका एग्ज़ाम है तो ये न्यू टॉपिक है बिल्कुल. This cue card actually came for the first time in the history of IELTS speaking, जहां तक मुझे पता है. सो प्लीज इस टॉपिक का सैंपल आंसर आपके साथ में शेयर करूंगा और क्यू कार्ड को लास्ट तक जरूर देखें और सैंपल आंसर आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे बताएं. और नवजोत का एग्जाम हुआ है कल, आप इसे लिख सकते हैं कमेंट्स के अंदर. बेस्ट ऑफ लक and I hope that you would definitely like this sample answer. Thank you so much and let's see the sample answer. Just describe a time when you received aeroplane tickets for free. बिल्कुल न्यू टॉपिक है और 13th ऑफ जुलाई 2022 बठिंडा के अंदर मेरे एक स्टूडेंट का एग्ज़ाम हुआ था. सो उससे ये टॉपिक पूछा गया है और आपको बता दूं कि ये मकड़ की लिस्ट में नहीं है और अब तक की हिस्ट्री में कभी भी ये टॉपिक पूछा नहीं गया किसी से और बिल्कुल न्यू टॉपिक है. और अगर आपका एग्ज़ाम जुलाई, अगस्त या सितंबर इन 2022 में है सो आप ये टॉपिक ज़रूर प्रिपेयर करें. सो लेट्स बिगिन. क्वेश्चंस आर: व्हेन डिड यू रिसीव इट, हाउ डिड यू रिसीव इट, who did you get it from, explain how you felt about it. So let's see the sample answer. To be perfectly honest, my heart sank when I saw this cue card. To be perfectly honest, my heart sank. That means मेरा दिल घबरा गया कि जैसे ही मैंने इस cue card को देखा, because I have aerophobia. If you have aerophobia, that means कि आपको plane में travel करने से डर लगता है. I have aerophobia. So nothing sprang to mind. कुछ भी मेरे दिमाग में एकदम से नहीं आया immediately. But then suddenly I recalled a time. एकदम से मेरे दिमाग में आया when my uncle came from Vancouver to India. You can say Diwali, okay? That's my town. To see my family. He's not my real uncle, but is an honorary uncle. Honorary uncle का मतलब होता है कि जो आपका फैमिली फ्रेंड हो सकता है या अपने बिच के अंदर जिन्हों ने अपने घर आना जाना बहुत होता है, right? So honorary uncle, honorary aunt. He planned a trip from my city to Goa. Since he was looking for a company at that time, he thought of taking me with him. कि उन्होंने सोचा कि वो उनके साथ कोई जाने वाला चाहिए, सो उन्होंने मेरे लिए सोचा कि मैं उनके साथ जा सकता हूँ. Sadly, my parents refused my uncle because flying from my city to Goa costs a fortune. Costs a fortune का मतलब है कि बहुत महंगा. ये एक इडियम है और आपको इडियम्स ज़रूर यूज़ करने चाहिए ताकि आपका एलआर का स्कोर जो है वो इम्प्रूव हो सके. Costs a fortune, that means महंगा. But I should thank my stars or I should thank my lucky stars. I'm sorry, lucky यहाँ पर missing है, so I'm so sorry for that. ये है thank my lucky stars. सो आई शुड थैंक माई लकी स्टार्स. इसका मतलब है कि जब आप अपने आप को किस्मत वाला समझते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं आई शुड थैंक माई लकी स्टार्स. आई शुड थैंक माई लकी स्टार्स. ओके, आप इसको पास्ट में भी इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, थैंक्ड माई लकी स्टार्स. ओके, because my uncle booked my tickets for free and convinced my father and mother. I jumped out of my skin. I jumped out of my skin. जैसे उन्होंने convince किया, that means जब भी आप बोलते हैं कि आप excited हो गए बहुत ज़्यादा, so you can say that you jump out of your skin because I was going to fly for the very first time. If I remember rightly, अगर मुझे अच्छे से याद है, I woke up in the small hours to catch the flight. इन द स्मॉल आवर्स अगर आप उठते हैं, दैट मीन्स 2 बजे, 3 बजे, 4 बजे लगभग सुबह, बहुत जल्दी. ओके, कैच द फ्लाइट फ्रॉम द एयरपोर्ट विच वॉज 20 किलोमीटर फार अवे फ्रॉम आवर सिटी. टू कट अ लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, अगर मैं आपको शॉर्ट में बताऊं, ईडीएम है, फिर से आपको बता दूं, और आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए अगर आपको 7+ बैंड स्कोर चाहिए. आई ट्रेवल्ड बाई प्लेन विदाउट स्पेंडिंग इवन अ सिंगल पेनी. इवन अ सिंगल पेनी मीन्स मेरा एक भी पैसा नहीं लगा. एंड यू कैन इमेजिन व्हेन समथिंग इज रिसीव्ड फॉर फ्री, जब कुछ फ्री में मिलता है और वो भी अमेजिंग, दैट्स ऑलवेज लाइक वाओ, यस. ओके, I have great admiration for my uncle. मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी. Who gave me aeroplane tickets for just my company. Oh, I almost forgot to tell you that I've also snapped a couple of pictures. I've also snapped. जब आप पिक्चर को snap करते हैं, that means आप एकदम से क्लिक करते हैं कि आप कोई मौका मिस नहीं करना चाहते हैं. Snapped. Okay, a couple of pictures and uploaded them on social media, and I'm sure my friends would be envious. Envious means jealous. I'm sure कि वो jealous जरूर होंगे to see me flying there
फ्री ऑफ कॉस्ट। सो ये था सैम्पल आंसर, बिल्कुल न्यू टॉपिक है जुलाई में, और हो सकता है कि अभी जो न्यू टॉपिक्स पूछने उन्होंने शुरू कर दिए, और अगर आपको भी कोई ऐसा टॉपिक पता है सो प्लीज लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो सो दैट आई कैन मेक सैम्पल आंसर्स फॉर यू गाइस। और आप ऑनलाइन आइलर्स क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं मेरे साथ, खास तौर पर अगर आपको स्पीकिंग में प्रॉब्लम है, और अगर आपको ऑफलाइन ज्वाइन करनी है तो आप अरुण आइलर्स क्लासेस मंडी वाली में चौटाला रोड पे ज्वाइन कर सकते हैं। वंस अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड लिसनिंग टू अरुण विशेष।